पास पोको का मोबाइल है तो पोको के मोबाइल में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये मिलती है कि जब आप यहाँ पे कोई कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं और आप यहाँ पे कोई भी एक्सटर्नल माइक लगा के अगर वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो आपने देखा होगा कि जो ऑडियो की क्वालिटी होती है वो काफ़ी दोस्तों लो वहाँ पे रिकॉर्ड होती है। उसके अलावा यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन देखने मिलता है, इस रिकॉर्डिंग एप्लीकेशन में जाके भी दोस्तों अगर आप यहाँ पे माइक यूज़ करते हैं तो इसमें भी आपने देखा होगा कि जो माइक से रिकॉर्डिंग होता है उसकी जो ऑडियो होती है काफ़ी लो यहाँ पे सपोर्ट करता है। तो आपको अगर ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कीजिएगा वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। और ये दोस्तों अभी Redmi Poco सभी डिवाइस में ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। जब से HyperOS आया है तब से ये प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है। तो इसके लिए सिंपली क्या करना है, जो आपको यहाँ पे गूगल सर्च देखने को मिल रहा है इसका आपको गूगल एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। जैसे देख सकते हैं ये गूगल जो एप्लीकेशन आपको यहाँ पे शो रहा है इस पर आप यहाँ पे टैप करें और टैप करने के बाद एप्स इंफॉर्मेशन में जाना है। और एप्स इंफॉर्मेशन में जाने के बाद आप यहाँ पे देखिएगा तो आपको जो एप्स परमिशन मिल रहा है इस ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद जो आपको यहाँ पे माइक्रोफोन मिल रहा है इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने में दोस्तों अगर आपने इसको अलाउ करके रखा है गूगल में तो इसको आपको क्या करना है, डोंट अलाउ पे क्लिक करना है और डोंट अलाउ एनीवे पे क्लिक करके इसको डोंट अलाउ पे सपोर्ट कर लेना है। और ये करने के बाद दोस्तों आपको इस प्रकार से एक बार क्लीन कर लेना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों उसके बाद आप यहाँ पे जैसे रिकॉर्डिंग को ऑन कीजिएगा और रिकॉर्डिंग को ऑन करने के बाद फिर से दोबारा आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग कीजिएगा तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी रिकॉर्डिंग हो रहा है उसकी ऑडियो काफी अच्छी यहाँ पे रिकॉर्ड होता है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे चेक कीजिएगा तो चेक करने के बाद आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि यहाँ पे ऑडियो जो है वो काफी इंप्रूव हो चुका है। तो